रात को सोते समय खट्टी डकार आने का क्या कारण हो सकता है? खट्टी डकार का मतलब है कि आपके पेट में गड़बड़ी है। ये प्रॉब्लम किसी व्यक्ति को तभी होती है जब वो ओवर ईटिंग कर ले या फिर जल्दी जल्दी खाना खाने की कोशिश करे। आपको बता दें कि खट्टी डकार अपच के कारण भी हो सकती है। अगर रात के वक्त खट्टी डकार की समस्या से आप जूझ रहे हैं तो आपको नींबू पानी और दही बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। इससे आपकी परेशानी काफी ज्यादा बढ़ सकती है। रात के वक्त खट्टी डकार आने पर मिश्री और सौंफ को आप खा सकते हैं। इससे आपको तुरंत राहत मिलेगी। सौंफ आपके डाइजेशन में आपकी मदद करेगा, साथ ही इससे एसिडिटी और गैस की समस्या भी दूर होगी।